नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कृतिका आप देख रहे हैं न्यूस बन इलेवन बिस्व व्यापी कोरोना महमारी पूरे देश को अपनी चपेट में ले चुका है बात करे बिहार की तो बिहार में भी लगतार कोरोना संक्रमन बढ़ते जा रहे हैं इस बिमारी ने अवाम लो सांसद कोरोना पॉजिटिव पाए गये हैं बिहार के सियासी गल्यार में कोरोना वाइरस की इंट्री का सिकार होने वाले ये दोनों पुर्व सांसद रगुवन्स परसाथ सिंग और पुतुल कुमारी हैं रगुवन्स परसाथ सिंग जहां पुर्व के केंद्रिय मंत्री र भरती कराया गया है तो वहीं बाका की पुर्व सांसत दिल्ली में इलाज रत हैं रगुबंस बावु को कोरोना होने की खबर जैसे ही उनके पार्टी के नेताओं और सुब चिंतकों को मिली लोग परिशान हो गये खुद तेजश्मी आदब ने भी फोन कर उनका हाल चाल जान और अस्पताल जाने की कोशिश की सास की तकलीफ लेनी की सुचना के बाद उन्हें इलाज के लिए भरती कराया गया था जहां जाज के दौरान रगुबंस बावु कोरोना पॉजिटिव मिले थे बाका की सांसत रह चुकी पुतल कुमारी ने भी दिल्ली इस्थित आवास पर तब्यत खराब होनी की शिकायत मिली जिसके बाद उन्हें संदे के अधार पर दिल्ली स्थित एमस में भरती कराया गया जाज के दौरान वह भी पॉजिटिव पाई गई है इसके बाद उनको इलाज के लिए एमस में ही आईसोलेशन वार्ड में भरती कराया गया जहां डॉक्टरों की निगरानी में उनका इलाज चल रहा है पुतुल कुमारी मशूर सूटर स्रेसी सिंग की मा भी है इससे पहले बिहार के अंतिम अपडेट में के मुताबिक 79 नए लोग कोरोना पॉजेटिव मिले थे इसके साथ ही राज में कोरोना के मरीजों की आकड़ा 6940 हो बिहार में इस बिमारे से अब तक 49 लोगों की मौत हो चुकी है जो अलग-अलग जिलों में रहने वाले हैं प्रदेश के 16 जिलों में 79 नए पॉजेटिव संक्रमित की पहचान हुई है स्वास्त बिभाग के मुताविक अरर्या में 8 औरंगाबाद में 3 बाका में 1 बेगु स में 2, समस्तिपूर में 6, सारन में 2 और सिवान में 11 नए संक्रमित मिले हैं स्वास्त बिभाग के अनुसार राज में अभी कोरोना के 2125 एक्टिव मरीज हैं वहीं प्रवासियों में अब तक 4589 ब्यक्ति संक्रमित पाए गये हैं राज में अब तक 1,30,783 सेंपल की जाज हो चुकी है विभाग के अनुसार सोंबार को खुल 3,657 सेंपल की जाज की गई है कोरोना की जाज अब सभी जिलों में शुरू कर दिया गया है जिलों में 2-net मसीन ने फास्ट लेवल जाज की जा रही है और पोजिटिव आने वाल बिहार और जाठखन की तमाम खबरों के लिए हमारी यूटिव चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें